गाइस आप देख रहे हो टेक्निकल सुमन। तो दोस्तों फाइनली हमने प्रोटोनिक का ब्लॉक मैट 3 मंगा लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए इस टाइप का ये इसका इंटरफेस रहेगा। साइड में देखिए और पीछे देखिए 3000 रुपये MRP है और ये सारे साइड में लिखे हुए हैं कैसे यूज़ करना है कैसे यूज़ नहीं करना है। तो फाइनली हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए हमारा पीस आ गया ये प्रोटोनिक्स का, क्योंकि खोल के देखना पड़ता है। डिलीवरी में ओपन बॉक्स डिलीवरी होती है तो इसलिए हमने चेक किया था। ये देखो हमारा वायरलेस माइक आएगा इसमें इसको ऑन करोगे, इस पर टैप करोगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा और डबल टैप करोगे। कनेक्ट करने के बाद ये ब्लिंक होना बंद हो जाएगा और ये बैकग्राउंड नॉइज इससे हट जाएगी डबल टैप करने पे। और एक रिसीवर है और एक इसका डबल रिसीवर है, डबल माइक है और इसमें एक चार्जर होगा और एक बैग होगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो